इस तरह के साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए क्रोम ब्राउज़र को ओपन करिए, फिर यहाँ माई इंस्टेंट्स कॉम को सर्च करिए और यहाँ से इस फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक कर दीजिए तो साउंड इफेक्ट का पेज आ जाएगा। इसमें से जिसे भी डाउनलोड करना होगा तो नीचे लिखे हुए नाम पर क्लिक करिए और यहाँ नीचे दिए MP3 डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं।